मिनट में, जी हाँ सिर्फ 30 मिनट में लौकी का हलवा बनाइए घर बैठे। इसके लिए चुटकियों में लौकी को छील के, मिनटों में लौकी को कद्दूकस करके एक बर्तन में 2 चम्मच घी लेके इसमें मीडियम फ्लेम पे लौकी को पानी अच्छे से जलाएंगे। फिर इसमें गरम गरम दूध मिलाएंगे। दूध गरम या उबला वही होना चाहिए, कच्चे या ठंडे दूध से दूध फट जाएगा। फिर इसमें स्वाद अनुसार चीनी और चुटकी भर इलायची पाउडर मिला के स्लो फ्लेम पे पकने देंगे। फिर आप चाहे तो खूबसूरती बढ़ाने के लिए फूड कलर ऐड कर सकते हैं, वरना स्वाद तो सेम ही रहेगा। फिर आप ऊपर से अपने हिसाब से मावा, ड्राई फ्रूट या जो भी आपको डालना है वो डाल के तैयार कीजिए अपना हलवा। फिर 1 मिनट इसे गैस पे रखे, रेडी है आपका लौकी का हलवा। इसे अपने प्लेट में सर्व कीजिए और अगर इसके साथ अच्छा पराठा मिल जाए तो इसका स्वाद तो दुगना हो जाता है। आप भी ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिए। बाबा अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको कुछ मीठा खाने का मन है तो बनाएं झटपट नारियल की मिठाई, वो भी बिना चाशनी के। तो चलो फिर फटाफट रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए एक बर्तन में देसी घी डालकर इसमें नारियल का बुरादा डालकर थोड़ा भूनेंगे। फिर इसमें मलाई वाला दूध डालकर इसको अच्छे से मिक्स करें। फिर इसमें अपने हिसाब से शक्कर डालकर थोड़ा होने देंगे। इसको स्लो फ्लेम पर ही रखेंगे। फिर थोड़ा ठंडा होने पर इसको मनचाहा शेप दे देंगे। फिर ऊपर से चाहे तो डेकोरेट कर ले। मैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट का यूज की हूँ। देखिए ये कितना सॉफ्ट, टेस्टी, मजेदार है। आप इसे जरूर ट्राई कीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिए अगले रेसिपी में। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे टेस्टी अंदरसा की गोली, वो भी घर पे। इसके लिए चावल को 2 घंटा पानी में भिगाकर इसे कपड़े पे आधा घंटा के लिए फैला दें ताकि चावल का थोड़ा पानी सूख जाए। फिर इसे ग्राइंड करके पाउडर बना लें। पाउडर बनाकर इसे ऐसे छन्नी में छान लें। इससे मोटा चावल निकल जाएगा। फिर एक बर्तन में पानी और शुगर मिलाकर चाशनी बना दें। इसमें थोड़ा थोड़ा करके चावल के आटे को मिक्स करते रहेंगे और चलाते रहेंगे। फिर इसको 8 या 12 घंटे के लिए रख दें। ये फ्रिज में ना रखें, इसको गर्म जगह रखें। फिर हाथ में तेल लगा के इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फिर लोई बनाकर अंदर में इस तरह मावा डाल दें, ऊपर से सफेद तिल लगा दें। फिर इसे गरम गरम तेल में करके डाल दें। फ्लेम स्लो टू मीडियम कर दें। फिर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। ये रेडी हो गया अंदरसा की गोली, ऊपर से क्रंची, अंदर से सॉफ्ट एंड स्वीट। इसे ट्राई कीजिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आगे शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली रेसिपी में। अल्लाह हाफिज।
वालेकुम। आज हम बनाएंगे लौकी की टेस्टी खीर। तो पहले लौकी को कद्दूकस कर लेंगे और इसका बीज का पार्ट निकाल देंगे, सिर्फ साइड का ही कद्दूकस करेंगे। फिर इसको छान कर अच्छे से पानी निकाल देंगे। फिर एक पैन में देसी घी डालकर इसका पानी सूखने तक अच्छे से भून लें। फिर भीगे हुए चावल को अच्छे से ग्राइंड कर लें। फिर इसे ठंडे दूध में अच्छे से मिक्स कर लें। फिर एक पतीली में दूध लेके इसको उबाल आने दें। फिर इसमें चावल का पेस्ट मिलाकर उबाल आने के बाद इसमें लौकी मिलाकर थोड़ा फूड कलर मिक्स कर लें। फिर शक्कर, घी और खोया, ड्राई फ्रूट मिक्स करके पकने दें। थोड़ा पकने के बाद खीर रेडी हो गई। हम यहाँ दाल की पूड़ी के साथ इसका मजा लिए। आप भी ये ट्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए। Riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it macaroni.
अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे मीठी बूंदी। इसके लिए बेसन में हल्दी और बेकिंग सोडा मिलाकर इसमें पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। फिर इसको 3 पार्ट में डिवाइड कर दो। फिर इसमें फूड कलर मिक्स कर देंगे। चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। मैं यहाँ ग्रीन और रेड कलर का यूज किए हूँ। फिर गरम गरम तेल में इसको इस तरह तेल में डाल देंगे। इसको आप रिफाइन ऑयल में ही फ्राई कीजिए। देखिए यहाँ एक एक करके सबको फ्राई कर लिए। फिर इसको चाशनी में 10 मिनट रखकर फिर इसको निकाल लें। देखिए तैयार हो गई बाजार जैसी कलरफुल मीठी मीठी बूंदी। इसे एंजॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ और लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे टेस्टी अनारदाना जर्दा। न ज़्यादा मीठा न ज़्यादा फीका। इसके लिए बासमती राइस लेंगे। फिर इसे पानी से वॉश करके गैस पे फास्ट फ्लेम पे चढ़ा देंगे। फिर इसमें तेज पत्ता, दालचीनी, लकड़ी, लौंग, इलायची डालकर उबलने देंगे। जब ये अच्छे से उबल जाए इसका पानी छान लें। चावल न उबाले कि हल्का कच्चा रहे, ज़्यादा कच्चा न रखें नहीं तो शक्कर में कड़क हो जाएगा। फिर इसमें चीनी और 1 चम्मच देसी घी मिला दें। देसी घी से खुशबू अच्छी आती है। इसे अच्छे से मिक्स करके दम पे लगा दें। इसके लिए बर्तन के नीचे तवा रखकर स्लो फ्लेम पे चढ़ा दें। तब हम ड्राई फ्रूट फ्राई कर लेंगे। इसके लिए एक बर्तन में घी डालकर जो आपको ड्राई फ्रूट पसंद है वो आप फ्राई कर लें। फिर घी निकाल कर मावा डाल के अच्छे से मिक्स कर लें। शक्कर अच्छे से गल जाए, चावल को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर ग्रीन ऑरेंज अनारदाना फूड कलर लेके इसमें थोड़ा पानी मिलाकर साइड में डाल दें। फिर ऊपर से केवड़ा या इसे मीठा इतर भी कहते हैं, इसे डालकर होने दें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर ऊपर से ड्राई फ्रूट मावा डाल दें। देखिए दिखने में ही ये कितना कलरफुल दिख रहा है। टेस्ट में ये और स्वादिष्ट है। आप भी इसे जरूर ट्राई कीजिए। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली रेसिपी में। अल्लाह हाफिज।